आज सबका मालिक एक मानव सेवा ट्रस्ट के द्वारा एक बहुत ही यादगार कार्यक्रम का आयोजन सावरकुंडला में किया गया जिसके अंदर हमारे पिंटू भाई मलिक और उनके साथीदार पूरी टीम ने बहुत दिलचस्पी से और बहुत ही सराहनीय तौर पे जो काम किया है उसमें बहुत से गरीब यानी ज़्यादा से ज़्यादा सब गरीब और मध्यम वर्ग के ऐसे लोग थे कि जिनको आज जमाने में समझो कि जिंदगी का गुजारा करना भी मुश्किल होता है ऐसे लोगों को बुला करके मंच पर जितने भी महान लोग थे महानुभव थे और समझदार लोग थे और साथ साथ में आ, बहुत अच्छे धार्मिक लोग भी थे लेकिन अलग अलग ज्ञाति से आए हुए जिसको अढ़ार वर्ण कहा जाता है वो सब लोगों के लिए एक सराहनीय कार्य और सेवा के कार्य जिसको हमेशा याद किया जाए ऐसा काम उन्होंने कंबल बेचने का किया कंबल उन्होंने सब में बांटे और कंबल जो बांटे वो इतनी अच्छी तरह से बांटे और सबके दिल में बहुत खुशी हुई बहुत सुंदर काम हुआ ये एक मिसाल के तौर पे हुआ और मुझे लगता है कि इसके लिए कि कहीं दिनों तक उन्होंने बड़ी मेहनत करी बहुत पसीना बहाया और इतना याद रखे कि हम तो मेहमान हैं जो हमने देखा हम कह सकते हैं कि आजकल दुनिया में अपनी शोहरत के लिए बहुत लोग दौलत का प्रदर्शन करते हैं लेकिन इन्होंने जो बात की गरीबों को ध्यान में रख करके वो एक दुआ का काम है जो ठंडक में उनको बहुत काम आएगा और उपयोगी ये मिसाल को भी लेनी उनके पे चलना चाहिए इसीलिए वो ऐसा शख्स हैं कि जो सचमुच दुनिया के लिए एक बहुत ही नमूना है और उनके लिए आज नौजवानों को सीखना चाहिए कि हमको सचमुच इस राह पे चलकर दुनिया की सेवा भी करनी चाहिए और आने वाले समय

સપકા માલિક એક માનવ સેવા ટ્રસ્ટ દ્વારા દર વર્ષની જેમ આ વર્ષે પણ પાંચ હજારથી વધારે ધાબળા વિતરણ કરવાનો એક કાર્યક્રમ હતો આ ધાબળા વિતરણનો કાર્યક્રમ અઢારે વર્ષના લોકો માટે હતો અને અતિ ગરીબ જે લોકો હતા એવા લોકોને આ ભોજન સાથે જમાડી આદર ભેળ આ લોકોને માન સન્માન સાથે આ પાંચ હજાર ધાબળાનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું છે આ તકે અઢાર વર્ણના લોકોને અમને આ કાર્યમાં સંપૂર્ણપૂરે મદદ આપી અને તમામ આગેવાનો તમામ રાજકીય માણસો તમામ લોકો અમને હર હંમેશ જેમ મદદરૂપ થઈને ઊભા રહે છે કાર્યને સફળ કરવા આ આ વખતે પણ કાર્યને સફળ કરવા પૂરી મહેનત અને પૂરો સપોર્ટ આપે હતો